मुझे बहुत कमर में दर्द था और बिल्कुल ठीक हो गया एक दिन में। कहाँ दर्द है? खड़े होंगे। ठीक है, कितने टाइम से? ये सर 2 दिन हो गए। 2 दिन ही हुए? हाँ। कोई ट्रीटमेंट लिया इसके लिए? नहीं, कुछ नहीं लिया सर। बिल्कुल ट्रीटमेंट नहीं नहीं, लिया? ये 2 दिन हुए दर्द हो रहा है। पहले 1-2 बार नॉर्मल हुआ था, उसके बाद नहीं, अब 2 दिन हुए जैसे झुकती हूँ दर्द होता है, वापस खड़ी होती हूँ दर्द होता है। क्या पढ़ाई करते हो? 12th की सर। शरीर ढीला? Relax your body. Lose your body. Lose your body. Relax your body. सर गर्दन चली जाएगी कहीं। Break the neck. Close the elbows. Fine. सर के नीचे रखें, एक हाथ ये नीचे, ऐसे ऊपर उठे, ऊपर उठे। ऊपर उठे। ठीक है, आप चुप के देखो। अभी हो रहा है? बहुत हो गया, मेरा बहुत कम है, पहले ज़्यादा था दूसरे को। योगा वगैरह करते हो आप? नहीं, ऐसा कुछ नहीं, वो नॉर्मल है। घर में कभी दर्द होता है तो, कभी वेट बढ़ता है तो ऐसा करते हैं तो। नहीं सर, अब नहीं। बिल्कुल दर्द नहीं है? नहीं, अभी बिल्कुल दर्द नहीं। कुछ कहना चाहेंगे इस थेरेपी के बारे में? कुछ कहना चाहेंगे इस सर, ये ट्रीटमेंट? थेरेपी बहुत अच्छी है और बहुत ही, मुझे बहुत कमर में दर्द था और बिल्कुल ठीक हो गया एक दिन में। 2-3 दिन से मेरा बहुत ज़्यादा दर्द था। गोलियां दवाइयां ली क्या? कुछ नहीं लिया सर। कुछ वो नहीं? ऐसे ही मैंने वो आइडेक्स वगैरह इस्तेमाल की, आइडेक्स लगाई, ये कोई झंडू बाम थी वो लगाई, उससे कुछ मतलब वो 2 घंटे आया आराम, फिर वो वापस ही कंटिन्यू दर्द था मेरा। अच्छा, यहाँ आने के बाद बहुत आराम मिला। चलो, थैंक यू सो मच।